टिकट लेके बैठी है ये? नहीं। ये क्या है? ट्रेन? हाँ, कितनी बड़ी? बहुत बड़ी। बहुत बड़ी। वाह, देखो हिमांग ने कितनी बड़ी ट्रेन बनाई है। अब देखो हिमांग ने इसमें क्या क्या लगाया। ये इंजन है। ओके। ऐसे और अब ये आ गए ट्रेन के इतने सारे डब्बे। ये तो मैंने अच्छा, ये सब मैन बैठे हुए हैं इसमें। अरे टिकट वाले। टिकट लेके बैठी है ये? नहीं। अरे वो टिकट वाले हैं। अरे कहना क्या चाहते हो? अच्छा, ओके।